हेलो फ्रेंड, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये रही मेरे पास टीवीएस स्टार सिटी प्लस है, जिसका साइलेंसर दोस्तों बहुत ही बुरी तरीके से फट चुका है। तो दोस्तों इसका साइलेंसर न्यू नहीं मिल रहा है, तो मैं इसमें साइलेंसर में एक जुगाड़ बनाऊंगा। तो दोस्तों मैं इसका साइलेंसर दूसरा साइलेंसर इसमें लगाऊंगा, इसको बेल्ट करवा के। तो चलिए अपन इसको देख लेते हैं, उसका साउंड कैसा है और इसका साउंड कैसा है। चलो मैं आपको इसका साउंड सुनवा देता हूँ, तो उसके बाद मैं इसका भी साउंड सुनाऊंगा। लगाने के बाद, बेल्डिंग कराने के बाद किस तरीके से इसका साउंड आ रहा है। ठीक है, तो मैं इसका पहले वेल्डिंग करा देता हूँ, पहले आपको इसका साउंड सुना देता हूँ, फिर इसके बाद इसकी वेल्डिंग कराऊंगा। तो चलिए पहले आप इसका साउंड सुन लीजिएगा, कैसा साउंड है इसमें। देखो आपको आवाज आ रही होगी, इसका साइलेंसर बिल्कुल फटा हुआ है एकदम, वहाँ कंडीशन खराब है, इसकी आवाज बहुत बुरी आ रही है दोस्तों। चलो मैं इसमें एक दूसरे वाले पे बेल्ट करा लेता हूँ। तो दोस्तों मैं इसका ये वाला साइलेंसर लिया हुआ है, एक दूसरे साइलेंसर में से काट के लाया हूँ, जो कि टीवी स्टार स्पोर्ट का साइलेंसर है। तो मैं इसमें वाला साइलेंसर वेल्ड कराऊंगा, उसके बाद अपन देखते हैं कि इसका साउंड कैसा है। तो चलिए अपन करा लेते हैं वेल्डिंग, फिर इसके बाद अपन मिलते हैं। तो दोस्तों मैं वेल्डिंग वाले के पास आ गया हूँ। मैं इसका कटवाऊँगा साइलेंसर का ठिया, जो कि दोस्तों ये अपने कोई काम का नहीं है। अपन दूसरा वाला ठिया लगाएंगे इसमें, जो इसी का पुराना ठिया है, तो वो अच्छे से लग जाएगा और अच्छे से फिटिंग हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने इसका साइलेंसर का ठिया एक साइड हटा दिया है। मैं इसका साइलेंसर काट लूँगा, क्योंकि मुझे इसका बाकी का आगे का हिस्सा नहीं चाहिए, मुझे चाहिए सिर्फ पीछे का हिस्सा। तो मैं पीछे का हिस्सा इसमें जॉइंट करूँगा, वेल्डिंग कराऊँगा और आगे का हिस्सा हटा दूँगा। इसी के हिसाब से दोस्तों मैं काटूँगा पुराना साइलेंसर, जो कि इसका मुझे गाड़ी का ही हिस्सा आगे का चाहिए और पीछे का हिस्सा नहीं चाहिए। तो मैं इसका पीछे का हिस्सा लगा दूंगा, आगे का हिस्सा हटा दूंगा। तो चलिए मैं इसमें साइलेंसर का वो दूसरा हिस्सा भी काट लेता हूं। जब तक आप मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और एक छोटा सा कमेंट जरूर कर दें। चलिए तो मैं इसका पुराना साइलेंसर भी काट लेता हूं और वेल्डिंग कराता हूं। तो मैं आपको बताता हूं कैसे इसमें वेल्डिंग होगी और किस टाइप की इसमें वेल्डिंग हमको कराना है। तो चलिए मैं इसमें वेल्डिंग करवा लेता हूँ। तो दोस्तों ये ग्राइंडर से कटा नहीं है, तो मैं इसको वेल्डिंग से काटूंगा, क्योंकि इसके अंदर एक पाइप लगा हुआ है। तो ये ग्राइंडर से नहीं कटा, तो मैं वेल्डिंग से काट रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो साइलेंसर कट चुका है, मैं इसको अच्छे से और कटिंग कर लूँगा। तो मैं इसमें अब कराऊंगा इसमें वेल्डिंग। तो चलिए दोस्तों अपन इसमें वेल्डिंग करा लेते हैं। तो वेल्डिंग कराने से पहले अच्छे से नाप लेंगे अपन इसको, इसके अंदर सही से जा रहा है कि नहीं जा रहा है, क्योंकि दोस्तों मैं इसके अंदर से ही वेल्डिंग कराऊंगा। तो चलिए अपन गाड़ी के पास चलते हैं और अच्छे से इसको वेल्ड करा लेते हैं। तो थोड़ा सा मैं कटिंग मटिंग करके इसको इसका सेटिंग मिला लूँगा, क्योंकि दोस्तों इसको मिलाने के लिए सेटिंग भी करना है। तो चलिए मैं इसकी अब तक सेटिंग करता हूँ, गाड़ी की तरफ ले चलता हूँ आपको। तो मैं गाड़ी में इसको नापूँगा, सही से फिटिंग करूँगा। अब मैं साइलेंसर लगा लूँगा। अब मैं साइलेंसर लगा लेता हूँ इसमें। साइलेंसर लगाने के बाद अब दोस्तों मैं इसमें बोल्ट कस लूँगा। तो चलिए मैं बोल्ट कस लेता हूँ अच्छी तरीके से, फिर मैं इसमें पीछे से इसका सेटिंग मिलाऊंगा, ताकि इसका साइलेंसर अच्छी तरीके से फिटिंग हो जाए और अच्छे से वेल्ड हो जाए, क्योंकि दोस्तों अपन को साइलेंसर का ठिया भी मिलाना होता है। अब मैं लगाता हूँ इसमें पत्ती, ताकि साइलेंसर की फिटिंग में पत्ती के हिसाब से कर लूँगा। तो ये रही मेरी पत्ती, तो मैं इसमें पत्ती लगा लूँगा और ये रहा बोल्ट। तो चलिए मैं इसमें बोल्ट लगा लेता हूँ और इसके पीछे से भी इसमें डिबरी लगा देता हूँ। तो मैं इसकी पत्ती का नट कस लेता हूँ, ताकि इसमें साइलेंसर की प्रॉपर फिटिंग आ जाए और पत्ती का प्रॉपर ठिया आ जाए। तो चलिए मैं लगा लेता हूँ। अब मैं इसमें लगाऊँगा साइलेंसर। तो मैं साइलेंसर लगा लेता हूँ, ताकि अच्छे से सेंटिंग हो जाए और मैं इधर पे ही वेल्डिंग कर पाऊँगा। तो चलिए देख लीजिए, अब मैं इसमें लगा रहा हूँ साइलेंसर, ताकि देखो इसमें ऐसे साइलेंसर लगेगा और इस टाइप से इसकी पत्ती लगेगी। तो चलिए इसमें पत्ती लगा लेते हैं। कैसे इसमें पत्ती लगेगी, कैसे वेल्डिंग होगी, तो वो मैं आपको इसकी वीडियो में आगे बताता हूँ। तो मेरा साइलेंसर अच्छे से हो चुका है, सही से लग चुका है, फिटिंग भी हो चुका है, सेटिंग भी मिल चुकी है। तो अब मैं इसमें वेल्डिंग करवाता हूँ। तो चलिए इसमें अपन वेल्डिंग कर लेते हैं। तो अब इसमें अपन वेल्डिंग कैसे करेंगे वो आप इस वीडियो में देखिएगा। देखिए तो मैं इसमें करवा रहा हूँ गैस वेल्डिंग, क्योंकि गैस वेल्डिंग इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि साइलेंसर की जो पत्ती होती है दोस्तों वो बहुत ही पतली होती है, इसलिए मैं इसमें गैस वेल्डिंग करवाऊँगा। तो चलिए इसमें गैस वेल्डिंग कर लेते हैं अपन, अच्छे से वेल्डिंग हो जाएगी। आधी वेल्डिंग मैं इसी पे करूँगा और आधी वेल्डिंग बाहर निकाल के करूँगा, क्योंकि एक तरफ ही वेल्डिंग हो सकती है लगे लगे में और एक तरफ वेल्डिंग नहीं हो पाएगी। तो मैं इसको बाहर निकाल कर ही इस पर वेल्ड करूँगा। चलिए कर लेते हैं। तो मैंने साइलेंसर वेल्ड करवा लिया है। मैं इसका करूँगा ठिया वेल्ड, जो कि अपन ने साइलेंसर में से पुराने साइलेंसर का काटा हुआ ठिया था, तो मैं इसी साइलेंसर में लगा दूंगा। तो चलिए अपन कर लेते हैं इस पर। अब मैं इसका साइलेंसर खोल कर बाहर भी वेल्ड कर लूँगा। तो मैंने साइलेंसर खोल लिया है। अब मैं इसको एक तरफ और वेल्ड कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने अभी एक तरफ ही वेल्ड किया हुआ था, जो कि आधा वेल्ड हुआ था। अब मैं इसका आधा वेल्ड खोल कर ही करूँगा। तो चलिए मैं इसमें आगे का हिस्सा भी और वेल्ड कर लेता हूँ।
तो मैंने इसके साइलेंसर को पूरा वेल्ड कर लिया है, देख पा रहे हैं आप। इस पर बहुत ही अच्छी तरीके से वेल्डिंग कर लिए। अब ये कहीं से भी आवाज़ नहीं करेगा और ना इसमें से आवाज़ आएगी। अब मैं बनाता हूँ इसमें पत्ती के ठिया। तो चलिए ये रही मेरी पत्ती, मैंने इस पे वाला निशान लगा लिया है और इधर पे भी मैंने इसका अच्छे से निशान लगा लिया है दोस्तों, नट पे नट रख कर, क्योंकि इधर पे एक नट लगा हुआ है पीछे का बोल्ट और आगे का बोल्ट मुझे लगाना होगा। तो मैं आगे की बोल्ट के लिए ढिबरी इस पे बेल्ट करा लेता हूं। तो दोस्तों मैंने इसमें अच्छे से ठिया लगा दिया, जो आपको निशान दिख रहा होगा, ये वाला निशान। चलिए तो मैं अब उसका आपको गाड़ी स्टार्ट कर लेता हूं और आपको गाड़ी का स्टार्ट करके उसका साउंड सुनाता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।